Okay, so we are going to start with this one question today of Pentagon Pyramid, edge of the base in HP, and in that at an angle of 30 degrees to the VP. While the triangular face considering that edge makes an angle of 45 degrees with the HP. Draw projections, apex is near to the observer, side of the base is 35, axis length is 70. So let us already involve us. Okay. Now, let's see how to begin the question. He is telling pentagonal pyramid. So, अपने को पता चल गया है कौन सा टाइप का सॉलिड है। अब कौन सा टाइप का सॉलिड होने के बाद अपने को ये पता करना है कि ये सॉलिड रखा कहाँ है? Where it has been kept? Either it has been kept in the HP or it is kept in the VP. Now, in the previous lecture, we have already seen one solid, again pentagonal pyramid only, when it was kept in the HP. So, this also is kept in the HP only. So, if I read the problem carefully, pentagonal pyramid, edge of the base in HP. So, he is telling edge of the base. Only edge of the base. That means if I show you this pentagonal pyramid, isn't it? It has a pentagonal base. Uska ek edge. Only one edge of the base is in the HP. ठीक है? तो पहला stage क्या करेंगे हम लोग? पहला stage directly पूरा solid को HP के ऊपर रख देंगे. I'm going to keep this entire solid in the HP. ठीक है? अब position देखना पड़ेगा. अब position को याद रहेगा. Either the corner can be on your right hand side. Isn't it? Corner can be on your right hand side or I can keep the base edge on your right hand side. Base edge को right hand side में रख सकता है. बराबर ना? ठीक है, दो टाइप का हमने positions देखा था. एक तो corner था right hand side पे और एक में था base edge था. अब इसको रखना कैसे वो अपने को आगे का question बताएगा. What is telling? Pentagonal pyramid resting on edge of the base in HP. So he is telling that the solid has to rest on its base. मतलब तुम्हारा edge of the base should come on the right hand side. तुम्हारा solid को तुमको ऐसा रखना पड़ेगा. Getting on, I'm going to keep it like this. So when you watch from the front, you are able to see only two triangles over here. ये दो triangle दिखेगा. एक yellow color का दिखेगा और एक blue color का दिखेगा. So when you watch it from the front, you can see only two faces. दो ही face अपने को दिखेगा. ठीक है? और हमने क्या कर दिया है? ये जो base edge को right hand side पे डाल दिया. So whenever solid is resting on its base edge और solid is resting on its corner, जो भी condition रहेगा, corner रहे या base edge रहे, हम लोग उसको हमेशा right hand side पे डाल देंगे. ठीक है? So now in stage 1, so as I said, the problem is usually of 3 stages. Maximum problems 15 mark का 3 stage का ही रहेगा. तो उसमें है पहला stage में उसने क्या बोला है कि solid कहाँ पे रखो? Horizontal plane पे रख दो. ठीक है? अच्छा, horizontal plane पे रखो लेकिन कैसे रखो? जैसे मैंने बताया दो condition हो सकता था. एक corner को right hand side पे डाल सकता है और एक base edge को right hand side पे डाल सकता है. ठीक है? तो यहाँ पे बोला है कि resting on edge of the base in the HP. That means you have to put the base edge on the right hand side. So let's begin with the stage 1. Now, as you all know, all the diagrams, solids ka, projection of solids is to be made in first angle quadrant system. First angle projection method mein humko bana lenge. To first angle projection method mein kya hoga? Horizontal plane will always be below the xy line and the vertical plane will always be above the xy line. तो जो भी कुछ front view बनेगा, वो above xy line बनेगा और जो भी कुछ top view बनेगा, वो below xy line बनेगा. Now, if I take the same solid, इसी को अगर लेंगे, base edge को मैंने right में रख दिया, base edge को right में रख दिया. Now just imagine, I want to observe this solid from the top. ठीक है ना? Top से इसको observe करने का. तो obviously when I watch it from the top, I will see the pentagon. पेंटागन बेस दिखेगा पूरा. अच्छा, उस पेंटागन के बीच में एग्जैक्टली एट द सेंटर आई विल सी द अपेक्स आल्सो एंड ऑल दीस स्लैंट एजेस विल कम एंड कन्वर्ज टुवर्ड्स द अपेक्स द सेंटर ऑफ द पेंटागन. बराबर? ठीक है, मतलब टॉप व्यू कैसा बनने वाला है कुछ आइडिया बन गया अपने को. पेंटागन आएगा, बीच में सेंटर आएगा और उस सेंटर को सारे वर्टेक्स के साथ क्या कर देंगे, ऑल द वर्टेक्स विल जॉइन. इजंट इट? सो दीस विल बिकम द स्लैंट एजेस. बराबर? ठीक है, बेस एज आई विल कीप ऑन द राइट हैंड साइड. सो वी ऑल रिमेंबर हाउ टू मेक अ पेंटागन. पेंटागन कंस्ट्रक्ट करना है तो बहुत सिंपल टेक्निक हमने सीखा था. फर्स्ट यू ड्रॉ वर्टिकल लाइन. अच्छा, अपने को बेस एज किधर चाहिए? राइट में चाहिए. सो आई बिगिन विद द बेस एज ऑन द राइट हैंड साइड. मैंने बेस एज डाल दिया. ठीक है, अब डायमेंशन कितना दिया है? साइड ऑफ द बेस इज हाउ मच? 35 mm. सो वेरी इजीली आई कैन मार्क 35 mm ऑन द वर्टिकल लाइन. मेक यूज ऑफ ड्राफ्टर्स. ठीक है, सो वर्टिकल लाइन बनाया, 35 mm का मैंने लेंथ मेजर कर लिया. अब फ्रॉम दिस पॉइंट ड्रॉ एन इंक्लिनेशन ऑफ 108 degrees एंड फ्रॉम दिस लाइन आल्सो ड्रॉ एन इंक्लिनेशन ऑफ 108 degrees. सो दीज एंगल्स आर 108 degrees.
isn't it? Then again you can measure this length, which is 35 mm. Counter say इसी length को measure करो, ठीक है? इस length को measure करो, which is 35 mm. Come at this particular point, okay? I will name it also. Let us call it as 1-2. इसका नाम 1-2 रख देते हैं. Always name it in the anticlockwise direction, starting from the extreme right. एक्सट्रीम राइट से मैंने स्टार्ट किया और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाने वाला है, तो ये 1-2 हो गया. फिर मैंने ये लाइन मेजर किया, 35 mm था, यहाँ पे रख दिया, एक आर्क कट कर दिया, सो 1 आर्क इज ऑन दिस पर्टिकुलर लाइन. उसी तरह यहाँ पे भी रखो और वापस एक आर्क कट कर दो, तो यहाँ पे आ गया एक आर्क, ठीक है. सेम 35 mm पे एंड नाउ कीप एट दिस पॉइंट. सो इसका नाम 1-2, इसका नाम 3 आ जाएगा, यहाँ पे कहीं पे 4 आने वाला है और फिर आगे यहाँ पे 5 आएगा, ठीक है. सो लेट अस नेम दिस पॉइंट एज 5. 3 पे रखेंगे, 5 पे रखेंगे, सेम लेंथ 35 mm, ये जो 35 mm लेंथ था अपने पास, वो 3 पे रखेंगे, एक आर्क कट कर देंगे, 4 पे रखेंगे, एक और आर्क कट कर देंगे, तो यहाँ पे 2 आर्क आ जाएगा वापस से, isn't it? So I'll get 2 more arcs. So I'm going to join. So this point is going to become 4. So I'm going to join this 3, 4, 4, 5, 1, 5, 1, 2, and 2, 3. So you remember all the 5 edges, the base edges of the pentagon, when watched from the top, are going to be visible. सारे के सारे दिखेंगे. Visible इसलिए सारे के सारे dark हैं. So 1, 2, 3, 4, 5. अब मुझे इसका center locate करना है. अब center locate करने के लिए बहुत easy है. Take the rafter, isn't it? Take the rafter, keep one of the blade. So rafter मतलब right angle में रहेगा. उसका एक जो blade है, वो हम 1-2 में arrange कर देंगे. एक ब्लेड को 1-2 पे अरेंज करेगा, दूसरा ब्लेड ऑटोमेटिकली उसको परपेंडिकुलर हो जाएगा. उस ब्लेड को 4 में से पास कर दो, इजंट इट? उस ब्लेड को 4 में से पास कर दो. ड्राफ्टर का एक ब्लेड 1-2 पे अरेंज कर दिया, दूसरा ब्लेड क्या करेंगे, 4 में से पास कर देंगे. तो आई कैन वेरी इजीली मेक वन हॉरिजॉन्टल लाइन लाइक दिस, इजंट इट? दिस इज डेफिनेटली परपेंडिकुलर टू 1-2. देन रीसेट योर ड्राफ्टर टू सम अदर एज, जो तुम्हारा मन करे किसी भी एज पे डाल देना, ठीक है. तो सपोज मैंने 4-5 में डाल दिया, दूसरा जो एज मैंने सेलेक्ट किया वो 4-5 लिख गया, मतलब ड्राफ्टर 4-5 पे सेट कर देंगे, एक ब्लेड उसका 4-5 पे डाल देंगे, दूसरा ब्लेड ऑटोमेटिकली 4-5 को परपेंडिकुलर हो जाएगा, फिर उस ब्लेड को 2 में से पास कर देंगे और यहां से भी परपेंडिकुलर बना देंगे. 2 परपेंडिकुलर्स बन गया. मेक मेनी फिल्ड लाइंस, एज मच फिल्ड एज यू कैन, जितना फिल्ड बना सकते उतना फिल्ड बनाओ. तो मैंने 2 परपेंडिकुलर्स प्लॉट कर दिया. ये दोनों परपेंडिकुलर जहां पे भी मीट होंगे, दैट बिकम्स माय सेंटर, ठीक है. सो इफ आई मेक अ प्रॉपर परपेंडिकुलर, लेट अस से हियर दिस इज माय परपेंडिकुलर, सो दे बोथ इंटरसेक्ट एट दिस पॉइंट. द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ बोथ द परपेंडिकुलर्स इज योर अपेक्स. तो ये पॉइंट ओ हो गया. आई एम गोइंग टू नेम दिस एज पॉइंट ओ. नाउ इफ यू रिमेंबर, एक्सिस जो मुझे पास करने का है वो अपेक्स में से जाएगा और पेंटागोनल बेस जो है नीचे उसके सेंटर में से भी जाएगा. एक्सिस पॉइंट अपेक्स, अपेक्स में से भी जाएगा, तो वहां पे पॉइंट ओ आ जाएगा और जो पेंटागोनल बेस है उसमें से भी जाने वाला है, तो उसका जो सेंटर है उसको हम O1 नाम रख देंगे. तो ऊपर का पॉइंट ओ, नीचे का पॉइंट O1. एंड इफ यू नाउ ऑब्जर्व, ये पेंटागोन में ऊपर पॉइंट ओ है, नीचे पॉइंट O1 है, पूरा का पूरा एक ही लाइन में. व्हेन आई वॉच फ्रॉम द टॉप देयर विल बी बोथ कोइंसिडेंट, सो ओ और O1 कोइंसिडेंट हो जाएगा. सो आई कैन राइट ओ एज वेल एज O1 एट द सेम प्लेस. और वो दोनों एक ही जगह पे हो गया. सो व्हेन अ लाइन व्हिच इज परपेंडिकुलर टू द एचपी, देयर इज एचपी हियर, देयर इज अ लाइन परपेंडिकुलर टू एचपी वॉच फ्रॉम द टॉप, सो बोथ द पॉइंट्स विल बी कोइंसिडेंट. और ओ1 मैंने कोइंसिडेंट डाल दिया, ठीक है. अब इस पॉइंट के साथ सारे वर्टेक्स क्या कर देंगे, सारे वर्टेक्स को जॉइन कर देंगे, इसमें सारे वर्टेक्स को जॉइन करेंगे. ये लोग कौन है, ओ के साथ जॉइन करेंगे. ओ ऊपर है और ओ1 नीचे है. Getting or not? O is the apex and O1 is the center of the pentagonal base. बात समझ में आया? O1 is the center of the pentagonal base and O is the apex. तो सारे vertex कहाँ पे आके converge होने वाले हैं? Apex पे. तो O के साथ join होंगे. That means I can join O1, O2, O3, O4 and O5. Since these are the names which are kept in the top view, hence 1, 2, 3, 4, 5, O and O1. When I make the front view, usme dash aayega, 1, dash 2, dash 3, dash 4, dash 5, dash so on. So, this is my top view of the object. ठीक है, as soon as you make the diagram, make sure that you are putting the dimensions also. तो आपने को पता है इसका डायमेंशन कितना है, ये 35 mm का बेस है, यहाँ पे डाल दो, यहाँ पे डाल दो, जहाँ तुमको कन्वीनियंट लगे वहाँ पे डाल दो. So, I'm going to put it here.
So draw lines like this, very faint, this again very faint, dimension lines are very faint. So these are the leading lines, these are leading out the dimension. Isko dimension ko lead karke bahar leke aa rahe. Dimension line, this is 35 mm, so write 35, always write it on the top, exactly at the center. So this 35 mm here, ठीक है. तो अपना ये हो गया डायमेंशन 35 mm का. यहाँ पे ज्यादा कन्वीनियंट था, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हम लोग पोजीशन लाइंस बनाने वाले. सो लेट अस नॉट मेक द डायमेंशन एट दिस प्लेस. सो मैंने यहाँ पे बना दिया, ठीक है. अब ये हो गया इसका टॉप व्यू, अब बन रहा है इसका फ्रंट व्यू. सो अगेन इफ आई ट्राई टू ऑब्जर्व, अगर मैंने सॉलिड को ऐसे प्लेस किया हुआ है, बेस एज जो तुमको देख रहा है, बेस एज वो तुमने राइट में रखा हुआ है, एंड यू आर वॉचिंग फ्रॉम द फ्रंट. सो व्हेन यू वॉच फ्रॉम द फ्रंट, द एंटायर पेंटागोनल बेस, इट्स अ प्लेन, पूरा पूरा पेंटागोनल बेस प्लेन है. सो व्हेन आई ऑब्जर्व प्लेन्स इन द फ्रंट व्यू, ये प्लेन है, ठीक है, इट इज कैप्ट ऑन द एचपी लेटर से, और फ्रंट व्यू में देख रहा है. तो ये जो प्लेन है, मुझे एक लाइन जैसा दिखेगा, मतलब जो पूरा पेंटागोन है, पूरा पेंटागोनल बेस है, जब फ्रंट व्यू में ऑब्जर्व करेगा तो पेंटागोनल बेस मेरे को लाइन जैसे दिखेगा ना. I will be able to see it like a line only, isn't it? Then the apex. Apex will be how much above the horizontal plane? What is the axis given to us? 70 mm. So axis 70 mm दिया, मतलब ये जो apex है, ये इस base से कितना ऊपर दिखेगा अपने को? 70 mm ऊपर दिखने वाला है, समझ में आया? तो 70 mm का इसका axis का length आ जाएगा. Axis कहाँ पे बनना है मुझे पता है, ठीक है. पेंटागोनल बेस अपने को पता है, एक लाइन के जैसा आएगा. सो आई एम टू प्रोजेक्ट ऑल द पॉइंट्स नाउ, ठीक है. सारे पॉइंट्स हम लोग प्रोजेक्ट करेंगे. तो सबसे पहला प्रोजेक्शन 1-2 का आएगा, ठीक है. अगेन वेरी फेंट लाइंस, एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, लेट अस मेक द प्रोजेक्शन लाइंस, बट वी विल मेक देम ओनली अप टू द प्लेस वेयर इट इज नीडेड. अननेसेसरी एक्सटेंशंस नहीं करने का, ठीक है. मतलब कैसे, ये पेंटागोनल बेस एचपी के ऊपर रखा हुआ है, फ्रंट व्यू में एचपी एक्स वाले जैसा दिखता है. फ्रंट व्यू में जब तुम हॉरिजॉन्टल प्लेन को देखता है, तो हॉरिजॉन्टल प्लेन यहाँ पे रखा हुआ है ना, और तुम फ्रंट व्यू में देखने वाला है. सो व्हेन यू वॉच फ्रॉम द फ्रंट, द हॉरिजॉन्टल प्लेन इज विजिबल लाइक द एक्स वाई लाइन. मतलब जो तुम्हारा पेंटागोनल बेस है, वो पूरा का पूरा किसके ऊपर जाएगा? एक्स वाई लाइन के ऊपर जाएगा. तो ये जो पॉइंट है 1, 2, 3, 4, 5, ये हम कहां तक लेके जाएंगे? ओनली अप टू द एक्स वाई लाइन, उसको आगे एक्सटेंड नहीं करने का. बात समझ में आएगा, ठीक है. अननेसेसरी बात में इरेज करते बैठेगा, नहीं करने का, डोंट वेस्ट टाइम, ठीक है. सिर्फ एक्सटेंशन करने का नहीं, कितना ध्यान रखेगा. तो 1-2 को प्रोजेक्ट कर दिया मैंने, 1 और 2 दोनों एक्स वाले अंदर प्रोजेक्ट कर दिया. ये 3 और 5 दोनों एक ही रेंज में आएंगे, इज़ इट. 3 और 5 अगेन बोथ विल एग्जैक्टली कोइंसिडेंट पॉइंट्स, एंड देन ये 4 का पॉइंट हो गया. समझा सबको? आ गया बेस, बेस का पॉइंट हो गया. लेट अस नेम द पॉइंट्स. ये वाला पॉइंट 1-2 हो जाएगा, ठीक है. यहाँ पे 2 पॉइंट्स है, 1-3 है, 1-5 है. Getting or not? देखो, imagine करो, वापस से अगर तुमने ये pentagon लिया, तो this is point one, this point is named as one, so one is near to you, this point two, which is near to me, then there is point three, which is also near to me, then there is point four, ठीक है, corner, और ये वापस five है, तो five तुम्हारी तरफ है, मतलब five है जो point है ये observer की तरफ है, और three है जो point है ये vertical plane की तरफ है, so I am the vertical plane, getting or not? This board can be taken as a vertical plane, you are the observer, so that becomes your point five. That becomes your point 3. ये इनका 4 है, ये 1 है, ये 2 है. बात समझा? So जब तुम उसको front view में देखेगा, तो 1-2 coincident हो गया, 3 और 5 भी coincident हो गया, और 4 आ गया extreme left में. Point 4 is in the extreme left, ठीक है. तो points तो plot हो गया, axis को भी plot कर लेते हैं. Let us plot axis also. तो axis यहाँ पे आ जाएगा O और O1 के ऊपर. अब axis का length तो आएगा ना, axis को height है 70 mm का, तो axis को extend कर देंगे ऊपर तक, समझा? तो अब क्या करेंगे, axis को ऊपर तक extend कर देंगे. Again axis is also faint, it is not as dark as the boundary lines. Boundary lines के इतना dark नहीं करेंगे axis को, faint रखेंगे. जितना एक्स वाई लाइन बनाया उतना ही एक्सिस लाइन भी बनाएंगे, ठीक है. प्रोजेक्शन लाइंस ये उससे फेंट होना चाहिए, एक्सिस लाइन से प्रोजेक्शन लाइंस और फेंट रहेगा, ठीक है. तो ये हो गया 70 mm का लेंथ. अगेन यू कैन मेजर 70 mm, कोई लाइन बना के रख दिया तुमने, आर फैक्टर दे 70 mm का, या मेजरमेंट बना के डाल दिया वहां पे 70 mm का लेंथ. सो दिस 70 mm, दिस पॉइंट ओ, सो सिंस दीस आर फ्रंट व्यूज, आई वुड नेम इट एज ओ डैश, और जो बेस में पॉइंट आएगा उसका नाम हो जाएगा O1-. समझे सबको? नाउ लेट्स जॉइन ऑल द पॉइंट्स. तो यहां पे पूरा का पूरा पेंटागोनल बेस, एंटायर पेंटागोनल बेस इज विजिबल लाइक अ लाइन. ये मैंने लाइन बना दिया,
ठीक है, फिर तुम्हारा अपेक्ष है ओ, ओ उसका नाम ओ डैश रख दिया। अब ऑब्वियसली अगर वापस से हमने सॉलिड को ऑब्जर्व किया तो ये जो अपेक्ष है, अपेक्ष से क्या करेगा, अपेक्ष से सारे वर्टाइसेस तक एजेस अपने को बनाने हैं, दिस आर कॉल्ड एज स्लैंट एजेस, इजंट इट, वी आर गोइंग टू कॉल देम एज स्लैंट एजेस ऑन द सॉलिड, सबको जॉइन कर देंगे। तो सपोज मैंने ये जॉइन कर दिया, ये ओ डैश से वन डैश टू डैश तक, ठीक है, फिर उसके बाद ओ से 3-5 तक जॉइन किया, एंड देन दिस पॉइंट वॉज 4 डैश, लेट्स नेम दिस पॉइंट एज 4 डैश नाउ हियर, और इसको भी जॉइन कर देंगे ओ डैश 4 डैश, ठीक है, समझा सबको। सो डायग्राम बन गया अपना, दिस इज स्टेज वन कंप्लीट। One last thing that I need to do is to put a dimension. So let's put a dimension also. तो हम क्या करेंगे? यहाँ से O dash में से extension लेके आ जाएंगे. Show this extension. You have to show this extension. This leading line that you can say. This leading line has to be shown up till the desired point. जहाँ तक तुमको dimension डाला, वहाँ तक तुम लेके आओ उस leading line को. ठीक है? ऐसा यहाँ पे तुमने scale रख दिया और यहाँ पे एक छोटा सा line बना दिया, ऐसा नहीं चलता है. ठीक है? You have to lead the dimension out from the diagram. फिर एक vertical line बना दो. Again a very faint line, and we know that the axis length was 70 mm. So exactly at the center on the line, you write 70 mm. हो गया? ठीक है, dimension हो गया. So when you do this stuff, इतना जब करेगा, this is called stage one. तुम्हारा stage one complete हो गया. So let's write this is stage one. Stage one complete. इधर along with dimension also, dimension हो गया, front view हो गया, top view हो गया, complete return. Now remember, तुमने सबसे पहला ये diagram बनाया था. सबसे पहले ये डायग्राम बनाया, इसको देख के ये बनाया हुआ है, तो तुम्हारा ऑब्जर्वर यहां है, ये तुम्हारा ऑब्जर्वर है, समझा ना? सो यू आर द ऑब्जर्वर, यू आर सिटिंग ऑन अ बेंच और ऑन अ ग्राउंड और यू आर वाचिंग द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द फ्रंट। सो ऑब्जेक्ट यहां पे रखा था, तुम फ्रंट से ऑब्जर्व कर रहे हैं, फिर तुम टॉप से ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो पहला हमने टॉप व्यू बनाया और उसके बाद इसको देख के हमने फ्रंट व्यू बनाया, तो अपना स्टेज वन पूरा कंप्लीट हो गया। तो स्टेज वन जब कंप्लीट हो जाएगा, अब स्टेज टू के बारे में सोच रहे हैं। देखो सॉलिड्स का प्रॉब्लम जब भी सॉल्व करोगे, दिस वन पॉइंट यू ऑलवेज रिमेंबर, दिस अ गोल्डन रूल ऑफ सॉल्विंग एनी क्वेश्चन, इफ द सॉलिड इज केप्ट इन एचपी, सॉलिड को हमने एचपी में रखा हुआ है, इफ द सॉलिड इज केप्ट इन एचपी द सेकंड स्टेज हैज टू बी रिलेटेड टू एचपी ओनली एंड द थर्ड स्टेज विल बी ऑफ वीपी। मतलब जो तुम्हारा कंडीशन है वो कुछ ऐसा रहेगा, अगर हाँ अगर तुमने सॉलिड को एचपी में रखा है तो दूसरा कंडीशन भी एचपी का ढूंढने का, तीसरा कंडीशन वीपी का ढूंढा जाएगा। तो एचपी एचपी एंड देन वीपी, तो अब दूसरा कंडीशन को एचपी का ढूंढने का, ठीक है, सॉलिड को एचपी के साथ क्या किया है। अब जो भी तुम्हारा रिलेशन एचपी के साथ होता है, सॉलिड का हो या लाइन का हो, जो भी कंडीशन एचपी के साथ होगा, सो एनी रिलेशंस विद एचपी आर ऑलवेज सीन इन द फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू में दिखेगा। एचपी के साथ इंक्लाइंड हो गया, एचपी के साथ पैरेलल हो गया, एचपी के साथ परपेंडिकुलर हो गया, ये कौन से व्यू में दिखेगा? फ्रंट व्यू में दिखते हैं अपने, ठीक है ना? तो हम दूसरा कंडीशन एचपी का ढूंढेंगे। तो अगर ऑब्जेक्ट को एचपी में रखा है तो दूसरा कंडीशन भी एचपी का ही ढूंढा जाएगा, तीसरा कंडीशन वीपी का होगा। अगर हमने ऑब्जेक्ट को वीपी में रखा हुआ है तो दूसरा कंडीशन वीपी का और तीसरा कंडीशन एचपी का हो जाएगा। सो व्हाटएवर वेरेवर द ऑब्जेक्ट इज केप्ट, तो पहला लाइन जो है अपने को वही ढूंढना है कि ऑब्जेक्ट रखा कहां पे, एचपी में रखा या फिर वीपी में रखा हुआ है। एक बार पता चल गया कि एचपी में रखा हुआ है तो हमको ये कंफर्म हो जाना चाहिए कि जो सेकंड स्टेज आएगा वो भी किसका रहेगा, एचपी का ही रहेगा, ठीक है। तो अब मैं जब प्रॉब्लम को वापस एक बार पढ़ूंगा, लेट अस रीरीड द क्वेश्चन वन मोर टाइम। सो अ पेंटागोनल पिरामिड एज ऑफ द बेस इज एचपी, नाउ ही वांट्स मी टू कीप ओनली द एज इन द एचपी, एज ऑफ द बेस इन एचपी, एट दिस मोमेंट द एंटायर पेंटागोनल बेस इज इन द एचपी। बात समझ में आया? अभी जो हमने डायग्राम बनाया उसमें पूरा का पूरा बेस जो है पेंटागोनल बेस पूरा का पूरा एचपी में रखा हुआ है। हमको इस कंडीशन को चेंज करके सिर्फ और सिर्फ किसको एचपी में रखने का, एज ऑफ द बेस को एचपी में रखेगा। मतलब जो पूरा पेंटागोनल बेस है वो अपना कॉन्टैक्ट लॉस्ट कर देगा एचपी के साथ। बात समझ में आया? ठीक है, द एंटायर पेंटागोनल बेस इज गोइंग टू लूज इट्स कॉन्टैक्ट विद द एचपी, ओनली हु विल बी इन कॉन्टैक्ट विद द एचपी, द एज, एज ऑफ द बेस, एक ही एज कॉन्टैक्ट में रहेगा एचपी के, बाकी पूरा का पूरा पेंटागोनल बेस, बाकी का जो चार उसका साइड है वो अपना कॉन्टैक्ट लॉस्ट करने वाला है। ठीक है, तो चलो और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कंडीशन क्या दिया हुआ है। Now he is telling, now this is very important condition.
in your previous lecture we have solved a problem like this. So this will be sort of a revision. ठीक है, तो उसने बोला है triangular face containing that edge makes an angle of 45 with the HP. देखो मैंने HP का condition ढूंढा, मुझे HP का condition ढूंढने का, क्योंकि solid कहाँ पे रखा हुआ है, HP में रखा हुआ है. वो क्या बोल रहा है, pentagonal pyramid, edge of the base in HP and inclined at an angle of 30 degrees to VP. Now who is inclined by 30 degrees to the VP? Edge of the base. तो अगर मैंने सेम डायग्राम उनको बताया, ठीक है, सेम डायग्राम मैंने क्या क्या होगा, ये जो तुम्हारा एज ऑफ द बेस है, पेंटागोनल बेस का जो एज रखा है उसको एक्सट्रीम राइट में रखा हुआ है, समझा ना, एक्सट्रीम राइट में रखा है, और ये पूरा सॉलिड किसके ऊपर रख दिया है, एचपी के ऊपर रख दिया है. नाउ यू गॉट टू अंडरस्टैंड, ये जो तुम्हारा एज ऑफ द बेस है ये एचपी के साथ, सिंस इट इज केप्ट इन द एचपी, ये एज ऑफ द बेस एचपी के साथ पैरेलल है, लेकिन ये एज ऑफ द बेस वर्टिकल प्लेन के साथ परपेंडिकुलर है. बात समझ में, यहां पे वर्टिकल प्लेन है ना, देयर इज अ वर्टिकल प्लेन, देयर इज अ हॉरिजॉन्टल प्लेन हियर. सो ये जो तुम्हारा लाइन है, ये जो तुमको एज ऑफ द बेस दिख रहा है, ये सिंस इट इज बीन केप्ट ऑन द एचपी, इट इज पैरेलल टू एचपी, बट दिस एज ऑफ द बेस एंड द वर्टिकल प्लेन, वॉच फ्रॉम द टॉप, मैंने वर्टिकल प्लेन बोला तो वर्टिकल प्लेन के रिलेशंस कौन से व्यू में दिखते हैं, टॉप व्यू में दिखेंगे, हॉरिजॉन्टल प्लेन के रिलेशंस रिलेशंस कौन से व्यू में दिखेंगे, फ्रंट व्यू में दिखेंगे. तो मैंने बोला कि ये जो एज ऑफ द बेस है ये वर्टिकल प्लेन के साथ, तो जैसे मैंने वर्ड वर्टिकल प्लेन डाल दिया, तुरंत तुम्हारे दिमाग में आना चाहिए कि मुझे कौन सा व्यू देखने का, आई हैव टू सी द टॉप व्यू. सो दिस एज ऑफ द बेस एंड द वर्टिकल प्लेन परपेंडिकुलर होने चाहिए, टॉप व्यू में आ जाओ, ये टॉप व्यू है ना, देखो ये एज ऑफ द बेस वर्ड टू का बात कर रहा था मैं, और टॉप व्यू में वर्टिकल प्लेन मतलब एक्स वाई लाइन हो जाएगा, तो एक्स वाई लाइन देखो वर्टिकल प्लेन है मेरे लिए, और ये 1 2 आर दे परपेंडिकुलर टू ईच अदर, दे आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, आर यू गेटिंग इट. तो एट दिस मोमेंट इट इज परपेंडिकुलर, मुझे कैसा चाहिए, इंक्लाइंड एट एन एंगल ऑफ 30 डिग्रीज टू वीपी, लेकिन ये तो वीपी का कंडीशन है ना, ये स्टेज 2 में नहीं आएगा, इसको साइड में रख देंगे. बात समझ में आया, ये वीपी का कंडीशन है, ये लास्ट में आने वाला है, क्योंकि मुझे टेक्निक पता चल गया कि अगर सॉलिड को मैंने एचपी में रखा है तो दूसरा कंडीशन किसका ढूंढा जाएगा, एचपी का ही ढूंढा जाएगा, तीसरा कंडीशन वीपी का रहेगा. तो ये जो कंडीशन दिया है, बेस एज को 30 से इंक्लाइन करो वीपी के साथ, ये मेरा तीसरा कंडीशन है. सो लेट्स फॉरगेट इट नाउ, एट दिस मोमेंट वी फॉरगेट इट. तो और आगे पढ़ेंगे, ठीक है. अब ये जो बेस एज था, लेट अस से द येलो फेस, जो तुम्हारे एक्सट्रीम राइट में है, तुम्हारे राइट में रखा हुआ है, व्हेन यू वॉच फ्रॉम द फ्रंट दिस ट्रायंगुलर फेस इज नॉट विजिबल टू मी, मुझे लाइन कैसे दिखेगा ना, वो मतलब ये जो ओ डैश वन डैश टू डैश है, ये एक्चुअल में कौन है पता चला कि नहीं, ओ डैश वन डैश टू डैश, देयर इज ओ डैश, देयर इज वन डैश, देयर इज टू डैश. सो ओ डैश वन डैश, ओ डैश टू डैश, सबको मिलेगा ट्रायंगल होगा ना, ये ट्रायंगुलर फेस है, ये येलो वाला फेस, ये येलो वाला फेस, ओ डैश वन डैश टू डैश, वॉचिंग फ्रॉम द फ्रंट ओ डैश वन डैश टू डैश इज विजिबल लाइक व्हाट, लाइन, वो लाइन कैसा दिख रहा है, उसका जो बेस एज है उसको कितने से इंक्लाइन करो बोल रहा है, उसको 30 से इंक्लाइन करो, तो ये लास्ट एज हो गया. व्हाइल द ट्रायंगुलर फेस कंटेनिंग दैट एज मेक्स एन एंगल ऑफ 45 विद द एज, इजंट इट, ट्रायंगुलर फेस कंटेनिंग दैट एज, कौन सा एज, the base edge that we are talking so far, अभी तक जितने हम लोग बात कर रहे हैं वो उस base edge के बारे में बात कर रहे हैं, उस base edge का triangular face, one dash two dash coincident points है, लेकिन है तो base edge ना, उसका triangular face o dash one dash two dash है, उसको कितने से incline करो बोल रहे हैं, 45 degree से incline करो, किसके साथ करो, HP के साथ करो, front view में HP मतलब x वाला line रहता है, बराबर ना, फ्रंट व्यू जब बात करेगा तो एचपी मतलब अपना एक्स वाई लाइन है, एट दिस मोमेंट पता नहीं कितने से इंक्लाइन है, होगा कुछ इंक्लिनेशन, आई एम नॉट कंसर्न अबाउट व्हाट दैट इंक्लिनेशन इज, मेरे को नहीं चाहिए वो इंक्लिनेशन कितना है, लेकिन कंडीशन के हिसाब से ये जो ट्रायंगुलर फेस है वो कितने से इंक्लाइन हो जाना चाहिए, 45 डिग्री से. सो अगेन इफ आई कीप द सॉलिड, लेट्स टेक द सॉलिड हियर, दिस इज योर लो फेस, यू कैन सी इट इज केप्ट ऑन योर राइट, अभी पता नहीं एचपी के साथ कितना इंक्लाइंड है, मुझे इसको टिल्ट करना है इन सच अ वे कि ये जो तुम्हारा ट्राइंगुलर फेस है येलो वाला, ये कितने से इंक्लाइन हो जाए एचपी के साथ, 45 डिग्री. नाउ कैन यू ऑब्जर्व व्हेन यू आर वाचिंग ऑल दिस थिंग इन द फ्रंट, तो तुम्हारा एचपी मतलब क्या है, एचपी मतलब
एक्स वाई लाइन है, ये जो ट्राइंगुलर फेस है ये भी मेरे को एक लाइन जैसे दिख रहा है, मतलब ये दो लाइंस हो गया ना जो कितने से इंक्लाइंड है 45 डिग्री, मुझे विजन में कैसा दिख रहा है लाइंस दिख रहा है, सो आई जस्ट हैव टू इंक्लाइन टू लाइंस बाय 45 डिग्रीज, बस समझ में आया। नाउ हैव यू आल्सो ऑब्जर्व, देखो जब इसको तुम टिल्ट करना चालू कर दिया, जब टिल्ट कर रहा है एक ऐसा भी पोजिशन आया जहां पर ये ट्राइंगुलर फेस ये एचपी के साथ कैसा हो गया परपेंडिकुलर, सो ही कैन टेल दैट ऑल्सो। At the same time, observe carefully, is the triangular face also perpendicular to VP? बात समझ आ रहा है कि नहीं? मतलब अगर मैंने यहाँ पे एक दीवार खड़ा कर दिया, सीधा दीवार खड़ा कर दिया, तो ये HP को perpendicular रहेगा ही, और ये जो सीधा दीवार है VP के साथ भी कैसा रहेगा? Perpendicular रहेगा। So if I keep my hand here like this, isn't it? तो ये HP के साथ 90 बना रहा है, VP के साथ भी क्या angle बन रहा है? 90 degrees। मतलब मैं तुमको ऐसा बता सकता है, द क्वेश्चन कैन बी रिफॉर्म लाइक दिस, द ट्राइंगुलर फेस इज परपेंडिकुलर टू बोथ एचपी एज वेल एज वीपी, वीपी के साथ परपेंडिकुलर कर सकता है, एचपी के साथ भी परपेंडिकुलर, ये वो पोजीशन था, बात समझा। इसको लेकर अपने को ऐसा नहीं चाहिए, अपने क्वेश्चन में क्या चाहिए 45 डिग्रीज में, अब मैं 45 बोल दू, 40 बोल दू, 30 बोल दू, आई कैन कीप ऑन टिल्टिंग इट ना, आई कैन कीप ऑन टिल्टिंग इट, इतना टिल्ट कर दो कि एंगल कितना बन जाए 45 डिग्री, सो इट्स वेरी इजी स्टफ। तुमने एक चीज और ऑब्जर्व किया क्या, जब मैं इसको टिल्ट कर रहा है, टिल्ट करता हूं बेस छूट गया ना, एचपी से छूट गया, लेकिन अभी भी बेस एज एचपी के कांटेक्ट में ही है, बेस एज अभी भी एचपी के कांटेक्ट में है, फ्रंट व्यू में मुझे एचपी क्या दिख रहा है, एक्स वाई लाइन, वो जो बेस एज जो है वो अभी भी एचपी के कॉन्टेक्ट में ही होना चाहिए, इसका मतलब 1-2 एक्स वाई लाइन को छोड़ के किधर जाएगा, नहीं 1-2 हैज टू स्टे ऑन व्हाट XY line, बात समझा, 1-2 ये XY line के ऊपर ही होना चाहिए, उसको छोड़ के नहीं जाएगा, तो 1-2 line पे प्लॉट कर देंगे हम लोग, कहीं पे मार्क कर देगा, कन्वीनियंट डिस्टेंस, कोई एक कन्वीनियंट डिस्टेंस पे तो 1-2 को मार्क कर दो, तो ये लो मैंने मार्क कर दिया 1-2 यहाँ पे, दिस इज 1-2, ठीक है, इसमें से एक लाइन पास कर दो जो कितने से इंक्लाइन होगा 45 डिग्री से, तो यहां से मैंने एक लाइन मारा दिया जो 45 डिग्री से इंक्लाइन रहेगा, ये तो मारा गया, मैंने कुछ एक लाइन 45 डिग्री से इंक्लाइन हो गया, गो टू ओ डैश 1-2 एक राउंडर, मेजर दिस डिस्टेंस, राउंडर से मेजर कर लो जो भी तुम्हारा आर्क आएगा, ठीक है, व्हाट इज द आर्क, इज यार हो गया यहाँ पे आ गया, कट कर दिया, समझा ना, तो यहाँ पे कहीं पे आर्क कट हो गया, सो दिस इज ओ डैश 1-2, सो दिस पॉइंट इज ओ डैश, गेटिंग। Now the rest of the thing is quite easy. Now have you also observed ये जो तुमने अभी स्टेज किया, ये जो सेकंड स्टेज, सेकंड स्टेज हो गया, देखो this was second stage, मेरे को सॉलिड को कितने से इंक्लाइन कर रहा था 45 डिग्री से, समझा ना, 45 से इंक्लाइन, सिर्फ मैं इंक्लाइन कर रहा हूँ ना, अगर सिर्फ इंक्लाइन कर रहा हूँ तो अभी भी मुझे वही सॉलिड उसी पोजिशन में दिख रहा है, सिर्फ 45 से इंक्लाइन दिख रहा है, दैट मीन्स ये जो मेरा स्टेज में बना रहा हूँ ये सिंपल रीजनरेशन है स्टेज वन का, स्टेज वन का ये जो डायग्राम है, ये ट्राइंगल जैसे का वैसा, जितना उसका डायमेंशन है जैसे का वैसा तुमको वापस रीड्रॉ करने का है, जस्ट वन थिंग दैट आई टू कीप इन माइंड वाज द ट्राइंगुलर फेस व्हिच इज नाउ सीन लाइक अ लाइन इन द फ्रंट व्यू हैज टू बी इंक्लाइन बाय हाउ मच अमाउंट 45 डिग्रीज, बस इसमें इतना ध्यान रखना है, बाकी पूरा डायग्राम सेम बनेगा, मतलब मुझे सिर्फ रीजनरेशन करना है इस सॉलिड का, इस डायग्राम का, तो मैंने ओ-1-2 मेजर किया, इसके ऊपर डाल दिया, ठीक है, फिर हम मेजर करेंगे 1-2 से लेके 4 तक, ठीक है, 1-2 से 4 तक मेजर कर लेंगे, तो यहाँ पे कहीं पे है और सपोज यहाँ पे कहीं आर्क आ गया, तो मैंने यहाँ पे आर्क कट कर दिया, ठीक है, एक आर्क मैंने यहाँ पे कट कर दिया, आर्क्स शुड बी स्मॉल एंड वेरी फेंट, ठीक है, छोटा बनाएंगे, इनिशियली पहला आर्क तुम बड़ा बना सकता है, बाद में जब दूसरा आर्क बन जाएगा जो एक्स्ट्रा आर्क रहेगा उसको इरेज कर देना, ठीक है ना, तो आर्क्स भी छोटा बना, ठीक है, डोंट मेक वेरी लार्ज आर्क्स, वेरी स्मॉल आर्क्स, इनफैक्ट द आर्क शुड नॉट बी विजिबल आल्सो, ठीक है, इतना फ्रेम बनाओ तो विजिबल भी नहीं होना चाहिए, उसके बाद ऑब्वियसली O4 हम लोग मेजर करेंगे, O-4 वो मेजर करके यहां पे रखेंगे O-2 के ऊपर और आर्क कट कर देंगे वापस से, ठीक है, तो सपोज मैंने O-4 मेजर किया और ये आर्क आ गया अपने को, ठीक है,
सो दिस इज पॉइंट 4 डैश, यहाँ पे आर आया था और इसको जॉइंट कर दिया, ये 1 डैश 2 डैश 4 डैश है और ये 4 डैश. दिस प्रॉब्लम डज नॉट डिमांड इट, इस प्रॉब्लम में जरूरत नहीं है, बट दिस कॉन्सेप्ट हैज टू बी रिमेंबर्ड वेरी प्रॉपरली एवरी सिंगल टाइम. व्हेन यू मेक अ डायग्राम, मेक श्योर दैट यू नो व्हाट सॉलिड, व्हाट साइड, व्हाट स्लैंटेज इज इन द ट्रू लेंथ. तो यहां पे कौन सा स्लैंटेज है, ओ डैश 4 डैश, तो ये तुम्हारा स्लैंट हाइट है, स्लैंट हाइट या स्लैंट एज बोल लो इन ट्रू लेंथ. क्यों? क्योंकि उसका टॉप व्यू इज पैरेलल टू एक्स वाई वाई. That is the main reason. O dash O dash is in its true length. मतलब अगर मैं तुमको slant height दिया, instead of giving the perpendicular height, मैंने slant height दे दिया, कुछ नहीं करेगा. एक लंबा line बना के रख दो, axis का slant height जितना भी दिया रहेगा, 65, 70, 80, 90, whatever it is, 4 पे आ जाएंगे और एक arc cut करेंगे slant height के ऊपर, perpendicular height के ऊपर. That will give me the slant height. एक बार slant height पता चल गया कहाँ पे cut कर रहा है, तुमको apex पता चल गया, फिर बाकी के सारे पॉइंट जॉइंट कर रहे हैं, इसको याद रखना. सो सम क्वेश्चंस माइट गिव अस स्लैंट हाइट, सम क्वेश्चंस माइट गिव अस परपेंडिकुलर हाइट. सो व्हेनेवर द स्लैंट हाइट कम्स, रिमेंबर स्लैंट हाइट जो भी तुमको ट्रू लेंथ में दिखने वाला है उसका टॉप व्यू कैसा होना चाहिए, पैरेलल टू एक्स वाई लाइन होना चाहिए. बात समझा, पैरेलल टू एक्स वाई लाइन होना चाहिए. चलो स्टेज वन हो गया, स्टेज टू का रीजनरेशन हो गया, ठीक है. यहाँ पे ऑब्वियसली क्या करो, देखो मेक यूज ऑफ ड्राफ्टर्स एक्सटेंसिवली, जितना ड्राफ्टर यूज करोगे उतना कन्वीनियंट डायग्राम तुम बना सकते हो. व्हाट आई डू इज मैं ड्राफ्टर का एक ब्लेड 1 डैश 2 डैश 4 डैश पे पैरेलल कर देगा, समझा ना, 1 डैश 2 डैश 4 डैश पे पैरेलल कर दो तो दूसरा ब्लेड ऑटोमेटिकली इस लाइन को परपेंडिकुलर हो जाएगा. सो सेकंड ब्लेड यू पास थ्रू पॉइंट ओ, बन गया तुम्हारा एक्सिस, समझा कि नहीं. एक बहुत इजीली तुम एक्सिस बना सकते हो, तो मैंने यहां पे एक्सिस बना दिया, लेट अस से दिस एक्सिस. So this axis here, make a fake axis. इसका नाम उधर O dash है, इसका नाम O one dash हो जाएगा. सिर्फ regeneration चल रहा है, मैं ये diagram वापस बना रहा. So you can measure 1 dash, 2 dash to 3 dash, 5 dash का distance. Take a rounder, measure the distance from 1 dash, 2 dash to 3 dash, 5 dash. Keep at 1 dash and cut an arc. Make arcs as much small as possible, as much faint as possible. Very faint it should be. ठीक है, और फिर इसको जॉइन कर लो. ये पॉइंट तुम्हारा 3 डैश 5 डैश है, ये लो हो गया. सो दिस इज योर रीजनरेशन डायग्राम, सिंपल सिंपल रीजनरेशन, ठीक है ना. सिर्फ कंडीशन क्या था कि तुमको ये जो तुम्हारा ट्रायंगुलर फेस था जिसके अंदर वो बेस एज था, जो बेस एज एचपी के ऊपर होना चाहिए, वो ट्रायंगुलर फेस एचपी के साथ कितने से इंक्लाइन करो, 45 degree से incline करो. So this angle is given to me. Since it is an inclination with the HP, it is given by theta. और ये 45 degree है. समझा सकते हो? ठीक है. अभी देखो, observer ये हो गया ना reservation. Observer यहाँ से देखेगा. Object को observe करेगा ऊपर से. I would make a top view now. So I will observe it from the top. अब अगर मैंने same diagram बताया तुमको, solid लिया, incline कर दिया 45 degree से. And observer here is here now on the top. Isn't it going to watch the object from the top? Now start imagining when you watch from the top. जब top से observe करेगा, जब top से observe करेगा, तो कौन सा दो face तुमको लगता है दिखना चाहिए? Very good, absolutely correct. This orange face and the red face will be seen. Isn't it the maroon face or the red face? You can say. So when you watch from the top, only these two faces will be visible. ठीक है? देखो बीच में prominent edge आएगा. ये भी दिख रहा है मेरे को, ये वाला edge भी दिख रहा है. ये उसका boundaries है. समझा. और जो येलो कलर का फेस था वो सॉलिड के नीचे चला गया, जो हाइट हो गया है. बात समझा कि नहीं? ठीक है, वो हाइट हो गया है. तो मुझे अब ये इमेजिनेशन से पता चल रहा है, आई कैन इमेजिन दिस थिंग कि ऊपर मेरे को ये दो फेस दिख रहा है और ये जो येलो फेस वो नीचे चला गया. अब ये सब मुझे डायग्राम में भी कंस्ट्रक्ट करना है. वेरी सिंपल टेक्निक, यू शुड रिमेंबर. ऑब्जर्वर यहां पे ऊपर से देख रहा है, तो जो भी पॉइंट अपेक्स को छोड़ के, अपेक्स को छोड़ के जो दूसरा पॉइंट ऑब्जर्वर के नजदीक रहेगा, उसमें से जाने वाला हर एक लाइन डार्क होना चाहिए. वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, बात समझा सकते हो? ठीक है, ऑब्जर्वर के नजदीक का जो पॉइंट रहेगा, अपेक्स को छोड़ के जो अगला पॉइंट आएगा सबसे नजदीक, उसमें से जाने वाले सारे लाइंस, सारे एजेस कैसे बनेंगे, डार्क बनेंगे. अच्छा, तुमने ऑब्जर्व क्या किया, ये वाला पॉइंट 4 था, याद है क्या?
दिस वॉज 1, 2, ये 3 मेरे तरफ, ये 4 एक्सट्रीम लेफ्ट और ये 5 तुम्हारे तरफ, समझा? तो मैंने उसको इंक्लाइन कर दिया 45 से, तो ये 4 अभी ऊपर चला गया, 1, 2 नीचे चला गया, समझा? तो 1, 2 इज द पॉइंट अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर, फार्देस्ट पॉइंट फ्रॉम द ऑब्जर्वर. तो 1, 2 में से जो भी लाइन पास होगा, जो भी एजेस पास होगा, वो सब हिडन रहेगा, शुड बी शोन विद डैश लाइन्स. समझाना, हिडन लाइन्स, डैश लाइन से शो करेंगे. तो देखो बहुत आसान कॉन्सेप्ट है, पॉइंट्स विच आर नियरर टू ऑब्जर्वर, क्लोजर टू ऑब्जर्वर, लाइन्स पासिंग, एजेस पासिंग थ्रू दैट पॉइंट विल बी ऑल डार्क, एंड द पॉइंट्स विच आर वेरी फार, फार्देस्ट फ्रॉम द ऑब्जर्वर, लाइन्स पासिंग थ्रू दोज पॉइंट्स आर हिडन. ठीक है, डैश लाइन्स बनाएंगे. सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब डायग्राम बनेगा, डायग्राम का बाउंड्रीज हमेशा डार्क रहता है, क्योंकि सॉलिड कितना भार गया वो मुझे दिखेगा हमेशा, तो बाउंड्रीज हमेशा और हमेशा क्या करेंगे, डार्क ही बनेगा. पॉइंट किधर भी रहने दो, अंदर रहने दो, बाहर रहने दो, बाउंड्रीज विल ऑलवेज बी व्हाट, ऑलवेज बी डार्क. बाउंड्रीज को डार्क ही बनाने का है अपने को. तो सबसे पहला क्या करेंगे, सारे पॉइंट्स को प्रोजेक्ट करेंगे, लेट अस प्रोजेक्ट ऑल द पॉइंट्स. प्रोजेक्शन करते वक्त अननेसेसरी लाइंस को अवॉइड करो. ठीक है, डू नॉट मेक अननेसेसरी लाइंस. मतलब क्या, देखो ये माइनस डैश है, इसको नीचे प्रोजेक्ट करना है, और नीचे प्रोजेक्ट करते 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 पूरा बोर्ड के नीचे जाने का जरूरत नहीं है, वहीं तक जाओ जहां तक तुम्हारा रिक्वायरमेंट है. देखो ये 2 का प्रोजेक्शन है, थोड़ा अंदर से लाइन बना के रख दिया मैंने, और ये 1 का प्रोजेक्शन है, अगेन वेरी फेंट लाइंस, मेक एज मच एज पॉसिबल फेंट लाइंस. ये 1 डैश मैं इसको नीचे ड्रॉप कर दिया मैंने. ठीक है, 1 डैश मैं इसको नीचे ड्रॉप कर दिया. सो दिस पॉइंट इज गोइंग टू बी 1 एंड दिस पॉइंट इज गोइंग टू बी 2. 1 डैश टू डैश का पोजीशन, ये 1 का पोजीशन, ये 2 का पोजीशन. हो गया, 1 2 को प्रोजेक्ट कर दिया मैंने. उसके बाद 3 और 5 का पोजीशन देखा है नीचे. ठीक है, तो ये 3 का पोजीशन देखो यहां पे, ये 3 का पोजीशन आया. फिर ऐसे यहां से 5 का पोजीशन आने वाला है. सो अगेन एज आई एम टेलिंग यू, मेक लाइंस ओनली अप टू व्हाट दे आर नीडेड, डोंट ड्रॉ अननेसेसरी लाइंस. दिस इज पॉइंट 5, समझा? उसके बाद ये 4 का पोजीशन है, ये लेके आ जाओ. ये देखो ये 4 का पोजीशन है यहां पे. ठीक है, ये 4 का पोजीशन आया. अब 4 का पोजीशन को आगे एक्सटेंड कर देंगे, क्योंकि उसमें से O भी जा रहा है, O1 भी जा रहा है. तो सबसे पहले तो ये O1 का पोजीशन है, O1 डैश को नीचे आया, ये 4 का पोजीशन आगे एक्सटेंड करेंगे, तो ये जो पॉइंट आया ये O1 आ गया. ठीक है, एंड फाइनली आई विल डू प्रोजेक्ट O डैश. O डैश को नीचे प्रोजेक्ट कर दिया, ये पॉइंट O हो गया. समझा सबको? ठीक है, सबसे पहला काम, पॉइंट्स चाहे जिधर भी रहे, बाउंड्रीज को ज्वाइन कर देगा, इमीडिएटली ज्वाइन ऑल द बाउंड्रीज. अब बाउंड्रीज मतलब याद रखो, जब तुमने सॉलिड बनाया था, ठीक है, तो सारे पॉइंट्स का इंफॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है. दिस पॉइंट वॉज 1 येलो फेस, पॉइंट 1, 2, 3 ऑन माई साइड, 4 एक्सट्रीम लेफ्ट, 5 और बाद में 1. तो ये जो 1 2 3 4 5 1 है, 1 2 3 4 5 1 2 2 3 3 4 4 5 5 1 सारे एजेस है. फिर O से जॉइन हो रहे, O से, नॉट फ्रॉम O1. O1 ये पेंटागन बेस का सेंटर था, इससे कोई, इस पॉइंट से कोई एज नहीं जा रहा है, ये फ्लैट सरफेस के ऊपर है. लेकिन ये जो अपेक्स है O, उसमें से एजेस जा रहा है. सो देयर इज O1, O2, O3, O4, O5. सो इन ऑल देयर आर 10 एजेस, 5 slant edge और 5 base edge. ये याद रखने का हमेशा. तो there is 1, 2, there is 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 1, O1, O2, O3, O4, O5. पहला तो boundaries पे आ जाओ. O3 नाम का line है ना अपने पास? There is O3 नाम का line. There is O3. उसके बाद 3, 4 नाम का भी line होता है. बाद में 4, 5 नाम का भी line है. और बाद में O5 नाम का लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया. देखो सबसे पहले मैंने बाउंड्रीज को ज्वाइन किया हुआ है, समझा ना? आउटलाइंस मैंने ड्रॉ कर दिया. गेटिंग ऑर नॉट, मेक द आउटलाइंस. ऐसा 5 2 1 जाके 1 2 O नहीं जाएगा, समझा ना? वो बाउंड्री में नहीं है, वो बाउंड्री से अंदर है. बाउंड्रीज पहले ज्वाइन किया, पहला बाउंड्रीज को ज्वाइन कर दिया. मेक ऑल द आउटलाइंस, आउटलाइंस बन गया. नाउ यू कम टू द डिसीजन, व्हिच पॉइंट इज द नियरेस्ट एंड व्हिच पॉइंट इज द फारदेस्ट. जो भी नजदीक रहेगा, जो भी अपेक्स को छोड़ के, जो भी पॉइंट ऑब्जर्वर के नजदीक रहेगा इस डायग्राम में, फ्रंट व्यू में जो पॉइंट ऑब्जर्वर के नजदीक है, उसमें से जाने वाला लाइन कंफर्म क्या बनेगा? डार्क बनेगा. और जो पॉइंट्स फार्देस्ट है फ्रॉम द ऑब्जर्वर, उसमें से जाने वाली लाइंस अपने को हिडन बनाना है, डैश लाइन बनाने का. तो 4 सबसे नजदीक का पॉइंट है, बराबर ये है ना 4.
या अपेक्स है ओ, ओ फोर नाम का लाइन बनेगा, ओ टू फोर नाम का स्लैंटेज है ना अपने पास, तो ये कैसा बनना चाहिए, डार्क बनना चाहिए, लो मैंने बना दिया ओ फोर नाम का लाइन, सो ओ फोर इज डार्क, ओ फोर डार्क बन गया, ठीक है। अब वन और टू कैसे पॉइंट्स है, वन और टू आर द फार्देस्ट पॉइंट्स, इसमें से जाने वाले जितने सारे लाइन रहेंगे सारे के सारे हिडन रहेंगे, सारे के सारे डैश रहेंगे, तो पहला तो वन टू नाम का लाइन बनेगा, वन टू नाम का बेसिस था मेरे पास, तो ये वन टू नाम का बेसिस हिडन हो जाएगा, इसका जो डार्कनेस लेवल है वो डार्क लाइन के इतना ही रहेगा, उसका इंटेंसिटी है डार्कनेस इंटेंसिटी, वो डार्क लाइन जितना उतना ही रहता है, सिर्फ वो डैश रहता है, ठीक है। This plus line. Obviously, 2-3 join करने का है, 2 में से पास हो रहा है, 2 hidden point है, so 2-3 भी कैसा आना चाहिए, hidden आना चाहिए, and obviously 5-1 नाम का जो line है, base edge है, वो भी hidden आएगा, बात समझा? There are two more lines which are left now. देखो, slant edges भी 5 बनने चाहिए, base edges भी 5 बनने चाहिए, base edges बन गए सारे मेरे, 1-2, 2-3, 3-4, 4-5, 5-1, अब बचे slant edges, O1 नाम का slant edge आना चाहिए, O1. तो ये वो है और ये पॉइंट वन है, तो अभी तक बनाया नहीं मैंने, तो मुझे बनाना चाहिए, और डिसीजन कौन ले रहा है, वन ले रहा है डिसीजन, अपेक्स को डिसीजन में काउंट नहीं करेंगे, पॉइंट फार्देस्ट पॉइंट नियरेस्ट, तो फार्देस्ट पॉइंट वन था, उसमें से जाने वाले लाइन्स कैसे बनने चाहिए, हिडन बनने चाहिए, डैश बनने चाहिए, ठीक है, वो डिसीजन नहीं लेगा, वन लेगा डिसीजन, तो हम एक लाइन बनाएंगे O1 और वो हिडन आना चाहिए, जीरो मैंने O1 बना दिया, हिडन लाइन बना दिया, ठीक है, so O1 is hidden, likewise O2 is also hidden, तो O2 बना देंगे hidden, देखो O2 भी बना दिया, ठीक है, बन गया पूरा solid, एक आखिरी का चीज हमेशा ध्यान रखेंगे, axis को पता करेंगे किधर था, axis कहाँ पे है, अगर वो किसी से overlap हो गया तो नहीं बनाएंगे, और अगर नहीं overlap हुआ है तो axis जरूर बनाया जाएगा, तो ये apex है O और यहाँ पे point O1 है, O1 मेरा एक्सिस था, अब इस एक्सिस को जब मैं देख रहा हूँ ये ओवरलैप हो चुका है, O4 ने उसको ओवरलैप कर दिया है, तो यहाँ पे कोई एक्सिस बनाने का जरूरत नहीं है, तो ये हो गया तुम्हारा स्टेज 2, ठीक है ना, सो स्टेज 1 कंप्लीट, स्टेज 2 कंप्लीट, 4 मार्क्स फॉर स्टेज 1, 5 मार्क्स फॉर स्टेज 2, ठीक है, अंडर नेक्स्ट 6 मार्क्स आर अलॉटेड टू स्टेज 3। अब स्टेज 3 देखो, लास्ट का डायग्राम डिफिकल्ट होता है यूजुअली, लोगों को लगता है, जो कि एक्चुअली नहीं है, ठीक है, ऐसे मिसकॉन्सेप्शन बना के रखा हुआ है, लास्ट का डायग्राम डिफिकल्ट नहीं है, और अभी जो डायग्राम कंस्ट्रक्ट होने वाला है वो तो रीजनरेशन है, मतलब ये जो डायग्राम यहाँ पे बना के रखा है उसी को वापस बनाने का, सो जस्ट अ रीजनरेशन, तो ये डायग्राम कंस्ट्रक्शन का नॉलेज होना चाहिए, गेटिंग ऑन वी हैव लर्न कंस्ट्रक्शन इन आवर स्कूल, सो दैट इज वॉट इज नीडेड टू सिंपली रीजनरेट अ डायग्राम, इसी डायग्राम को वापस करने का। अब यहां तक तो मैं पहुंच चुका है, क्वेश्चन को थोड़ा सा वापस रिकॉल करते हैं कि क्या हुआ है, कैसे हुआ है, कंडीशन कहां तक पहुंचा हुआ है। अगर तुमको याद रहेगा, सॉलिड का येलो फेस मैंने राइट में रखा हुआ है और मैंने उसको भी इंक्लाइन कर दिया है, और ये जो ट्राइंगल फेस है ये एचपी के साथ कितने से इंक्लाइन हो चुका है, 45 डिग्री से इंक्लाइन हो चुका है। ट्राई टू आंसर दिस क्वेश्चन, ये उसका बेसिस है ना, ये एचपी के कॉन्टेक्ट में है, इट इज इन कॉन्टेक्ट विद एचपी, ये जो बेस एज है ये एचपी के साथ कैसा है, वेरी गुड, इट इज पैरेलल टू एचपी, मैंने बताया था, याद है ना, ये एचपी के ऊपर ही रखा हुआ है, दैट इज व्हाट इज पैरेलल टू एचपी। अगर तुमने हॉरिजॉन्टल प्लेन के ऊपर किधर भी लाइन छोड़ दिया, कहीं पर भी लाइन डाल दो, वो लाइन एचपी के साथ कैसा हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा, सीधा सीधा दिखना चाहिए ऐसा जरूरी नहीं है, कहीं पर भी इंक्लाइन में डाल दो, ऐसे डाल दो, कहीं पर भी डाल दो, पैरेलल टू एचपी हो जाएगा, वीपी के साथ वो इंक्लाइन रहेगा, समझा। अब मुझे बताओ, इस सॉलिड को जब मैंने ऐसे रखा था एचपी के ऊपर, इसका ये जो बेस एज है वो एचपी के साथ पैरेलल हो गया, वीपी के साथ उसका क्या रिलेशन है, एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर, परपेंडिकुलर है। अब थोड़ा डायग्राम पे भी हम लोग फोकस करेंगे, थोड़ा दिमाग पे जोर डालेंगे, डायग्राम को भी देखेंगे, ये डायग्राम में अगर मैं आता हूं इस डायग्राम में, तो 1-2 नाम का जो बेस एज था जो एचपी के साथ कॉन्टेक्ट में था, ये कह रहा वो बेस एज, एंड हैव यू ऑब्जर्व, ये जो बेस एज है 1-2, उसने अभी भी अपना लेंथ चेंज नहीं किया है, ये अभी भी 35 mm का ही है, इसका मतलब 1-2 ही वो अकेला बेस एज है इस वक्त, 1-2 इज द ओनली बेस एज एट दिस मोमेंट विच इज इन इट्स टू लेंथ ऑफ 35 mm,
बाकी का कोई भी स्लैंट एज सॉरी बाकी का कोई भी बेस एज 35 mm का नहीं है, ये अकेला ही स्लैंट ये अकेला ही बेस एज अभी भी अपने ओरिजिनल लेंथ में है। बात समझा सबको? ठीक है। सो जब भी तुमको कुछ इंक्लाइन करने के लिए बोल दिया, ठीक है, परपेंडिकुलर करने के लिए बोल दिया, तो हमेशा देखो कि वो अपने ट्रू लेंथ में प्रेजेंट है कि नहीं है। वी विल बी टेकिंग वन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आफ्टर दिस, जहां पे ट्रू लेंथ में नहीं रहेगा, लेंथ लेंथ ट्रू लेंथ में नहीं है, तो तब उसको कैसे इंक्लाइन करना है। देयर इज सम मेथड कॉल्ड एज अ लोकस मेथड, सो दैट विल बी लुकिंग आफ्टर दिस प्रॉब्लम। ठीक है, इसमें हमेशा याद रखो कुछ इंक्लाइन करने के लिए बोल दिया है तो वो अपने ट्रू लेंथ में है कि नहीं है वो चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो मुझे बोला है उसने अब मेरा दूसरा स्टेज खत्म हो चुका है, एचपी हो गया है, तो मेरा तीसरा जो स्टेज है वो बीपी का होना चाहिए। तो फिर से जब मैं प्रॉब्लम पढ़ूंगा, इफ आई रीड द क्वेश्चन वन मोर टाइम, आई हैव टू फाइंड आउट दैट कंडीशन व्हिच बिलोंग्स टू व्हाट बीपी। तो मुझे पता है यहां पे बेस एज इन द एचपी एंड दैट बेस एज व्हिच इज इन द एचपी इज इंक्लाइंड टू बीपी बाय हाउ मच अमाउंट 30 डिग्रीज। वो जो बेस एज है जो एचपी में था वो बीपी के साथ कैसा होना चाहिए, 30 से इंक्लाइन होना चाहिए। समझा? इधर है ना बीपी ऐसा, आई एम स्टैंडिंग हियर, ठीक है, दिस इज अ सॉलिड, सो बिटवीन मी एंड द सॉलिड इज अ वर्टिकल प्लेन, बराबर। और तुमको भी याद आ रहा है कि ये जो बेस एज था, ये येलो फेस का जो बेस एज था, ये बीपी के साथ 90 का एंगल बना रहा है ना, मुझे 90 का एंगल चाहिए। अच्छा, ये फेस कितने का एंगल बना रहा है एचपी के साथ, अब इसको कैसे भी घुमाओ, मैं इधर उधर आगे पीछे से बोल बोल घुमा दूं, ठीक है, ये 45 का एंगल बनाएगा, किधर भी HP का एंगल उसका 45 का ही रहेगा, लेकिन इस वक्त इसका जो बेस एज था वो VP के साथ राइट एंगल पे है, मुझे कितना एंगल पे चाहिए, 30 डिग्री पे चाहिए। यदि का आई वांट दैट एंगल टू बी एट 30 डिग्री। नाउ ऑब्जर्व केयरफुल, ये सॉलिड है और मुझे चाहिए, ये उसका ट्राइंगल फेस था वो 45 से इंक्लाइन हो चुका है, ये बेस एज है जो अभी 90 पे है, मुझे उसको चेंज करके 30 पे लेके आना है। तो मैं उसको थोड़ा रोटेट कर दिया, रोटेट कर दिया, थोड़ा और रोटेट कर दिया, रोटेट करते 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 ऐसे लेके आ गए। यू आर द ऑब्जर्वर, तुम अगर ऑब्जर्वर है तुमको पूरा बेस दिख रहा है, देखो पूरा का पूरा बेस दिख रहा है, अपेक्स तुमसे दूर चला गया है, अवे फ्रॉम द ऑब्जर्वर बोलते हैं इसको, अपेक्स मेरी तरफ आ गया है, यहाँ पे वर्टिकल मेरे पता है ना, तो अपेक्स नियरर टू वीपी आ चुका है। इफ यू रीड द क्वेश्चन, अपेक्स के बारे में क्या बोला है, अपेक्स इज नियर टू द ऑब्जर्वर, तो मैंने सॉलिड को रोटेट तो कर दिया इन सच अ वे कि उसका बेस एज जो था, बेस एज वो 30 से इंक्लाइन भी हो गया बीपी के साथ, लेकिन रोटेशन रॉन्ग हो गया ना, जो तुम्हारा अपेक्स है वो तुमसे दूर चला गया, तुम ऑब्जर्वर था, ये कंडीशन नहीं चाहिए मुझको, तो 30 से इंक्लिनेशन चाहिए, लेकिन कैसा चाहिए, अपेक्स इज नियर टू द ऑब्जर्वर, तो सेम सॉलिड, ठीक है ना, उसका बेस एज वीपी के साथ परपेंडिकुलर, अब इसको ऐसा घुमाएंगे इन सच अ वे कि अपेक्स तुम्हारे तरफ आ जाए, तो इसका जो बेस है वो मेरी तरफ आ गया है, समझा, यू आर द ऑब्जर्वर, तो ऐसा आउटलाइन आउटलाइन दिखेगा लेकिन बेस हाइड हो जाएगा, बेस नहीं दिखेगा, अपेक्स दिखेगा पूरा का पूरा। बात समझा? कॉन्सेप्ट हमेशा वही याद रखेगा, ऑब्जर्वर के नजदीक का जो पॉइंट रहेगा अपेक्स को छोड़ के, उसमें से जाने वाले लाइंस को क्या बनाएंगे, डार्क करेंगे, और ऑब्जर्वर से दूर जो चले जाएंगे पॉइंट्स अपेक्स को छोड़ के उनको हिडन करेंगे, ठीक है, तो सॉलिड ऐसा आ जाएगा। अब तुमने ऑब्जर्व किया, देखो यहां पे वर्टिकल प्लेन है, ये बेस एज था, ये वाला बेस एज, येलो वाला फेस, ये बेस एज, ये पहले ऐसे था परपेंडिकुलर, अब धीरे धीरे इंक्लाइन करके इस तरह से चला गया ना, ऐसा जाना चाहिए तुम्हारा लाइन। तो अब जब मैं डायग्राम को कंस्ट्रक्ट करूंगा, ये डायग्राम मुझे वापस कंस्ट्रक्ट करने का, ऑब्जर्व केयरफुली, अगर अपेक्स को पकड़ लिया मैंने, ये 1-2 का बेस एज है, अपेक्स को पकड़ा और इसको ऊपर घुमा दिया, ओ को ऊपर भेज दिया, ऊपर वीपी है, ओ को ऊपर भेज दिया, तो 1-2 इस तरह इंक्लाइन हो जाएगा, समझा, 1-2 का इंक्लिनेशन ऐसे आ जाएगा, ठीक है, अपेक्स ओ ऊपर चला गया, ओ ऊपर कौन है, वर्टिकल प्लेन है, जो मुझे नहीं चाहिए, ऑब्जर्वर इधर नीचे बैठे हैं, मालूम है नीचे ना सर, जहां पे ऑब्जर्वर, ठीक है, तो मुझे इस पॉइंट ओ को ऑब्जर्व की तरफ रोटेट करना पड़ेगा, अगर ओ को ऑब्जर्व की तरफ डाल दिया तो जो 1-2 है वो इंक्लाइन होकर ऐसा बन जाएगा, इस तरह आएगा, ठीक है। सो अभी मेरा जो अगला स्टेज है वो रीजनरेशन का स्टेज है, इट इज सिंपल रीजनरेशन, यही डायग्राम वापस अपने को कंस्ट्रक्ट करने का है, तो मेरा रीजनरेशन तुम देख लो कैसा करना है, ठीक है, हाउ आई डू द रीजनरेशन, देन यू कैन डिसाइड ऑन योर ओन व्हाट एवर यू फील कंफर्टेबल टू मेक द रीजनरेशन, यू डू इट ऑन योर ओन, ठीक है। द वे आई डू द रीजनरेशन, इट इज
व्हाट आई फील कन्वीनियंट, ठीक है। तो मेरा जो कंफर्ट लेवल है मैं उसके हिसाब से रिजनरेशन करने वाला हूँ, तुम तुम्हारा कंफर्ट लेवल ढूंढो, तुमको क्या आसान लगता है उस तरह से उसका रिजनरेशन करना। अब ये समझ में आ गया वन टू का इंटीग्रेशन कैसे मारना है, ठीक है। अपेक्स ओ को नीचे की तरफ डालना है तो वन टू का इंटीग्रेशन ऐसे आएगा। अच्छा ये इंटीग्रेशन कितना चाहिए अपने को, 30 डिग्रीज का चाहिए, ठीक है ना। आई वॉन्ट दिस इंटीग्रेशन टू बी 30 डिग्रीज, तो थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूं मैं एक्सरे को। सो आई वुड मेक एन इंटीग्रेशन ऑफ 30 डिग्रीज। देखो एक लाइन बना दिया 30 का, दिस इज द लाइन ऑफ 30 डिग्रीज, दिस इज द इंटीग्रेशन विद वीपी, तो इसको फाई बोल देंगे। दिस 30 डिग्रीज, इस लाइन के ऊपर हमको ये बेसेज 1 2 डाल देंगे, ये जो मैसेज है ये 1 2 इसके ऊपर डाला जाएगा। तो मेजर कर लो ऑब्वियसली 35 एमएम का था, ये अकेला है जो 2 लेंथ में अभी भी, तो 1 2 को यहां पे डाल दिया मैंने। इस 40 के इंटीग्रेशन में 1 2 डाल दिया, ऑब्जर्व वो नीचे जा रहा है, वो नीचे की तरफ जा रहा है, तो 2 ऊपर की तरफ जाएगा ना, 2 ऊपर जाएगा 1 नीचे की तरफ आएगा। सो नेमिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर तुमने ऑब्जर्व किया रहेगा जब मैं डायग्राम बनाते जा रहा हूँ, जैसे जैसे लाइन बनाया तुरंत उसका नाम डाल दिया, ठीक है ना, लाइन बनाया पॉइंट्स डाल दिया। इमीडिएटली यू शुड कीप ऑन नेमिंग द डायग्राम, नेमिंग नहीं करेगा तो बहुत सारे लाइंस बन जाते हैं और बहुत कंफ्यूजन होता है। दैट इज व्हाई इट इज अ मस्ट दैट यू शुड ऑलवेज कीप ऑन नेमिंग द पॉइंट्स। लाइन जैसे बना दिया तुरंत उसके पॉइंट्स का नाम डाल दो। तो मुझे पता है ये ऊपर का जो पॉइंट है ये 2 आने वाला है, ये पॉइंट 2 है और ये वाला पॉइंट 1 है, ठीक है। अगेन ड्राफ्टर को इसके ऊपर इंक्लाइन कर दो, ड्राफ्टर को इसके ऊपर इंक्लाइन कर देना, ठीक है। अब क्या कर सकता हूं, देखो मैं, मुझे 1 2 पता चल गया, 1 2 पता चल गया, टेक राउंडर, कीप एट 1, मेजर द डिस्टेंस ऑफ टू ओ, 1 से ओ तक मेजर कर लो, एग्जैक्टली सेम डिस्टेंस विल बी फ्रॉम 2 टू ओ ऑल्सो, बराबर। तो मेजर कर लिया मैंने 1 से ओ तक का लेंथ, 2 से ओ तक का लेंथ सेम रहेगा, यहां पे आ जाओ 1 2 पे 2 आर्क्स कट कर देना, समझा ना, 2 आर्क कट कर दिया मैंने, इनको जॉइन कर दूंगा तो मुझे ओ और टू दोनों पता चल जाएगा, दोनों के दोनों हिडन थे, दोनों के दोनों हिडन लाइंस है, यहां पर भी हिडन लाइंस बनेंगे, तो यहां पे तुम 2 हिडन लाइंस बना दो, सो देयर इज ओ 1 एंड देयर इज ओ 2, ठीक है। ओ 1 ओ 2 हमने 2 पॉइंट्स दो लाइंस बना दिया, ओ वन ओ टू बन गया, ठीक है, ओ वन ओ टू बन गया, तो मुझे ओ का पोजीशन पता चल गया, ड्राफ्टर को मैंने 1 2 पे इंक्लाइन कर दिया, ड्राफ्टर को 1 2 पे इंक्लाइन कर दो, एक ब्लेड को पैरेलल टू 1 2 करो, दूसरा ब्लेड 1 2 को परपेंडिकुलर हो जाएगा, ओ में से पास कर दो, बन गया तुम्हारा ओ 4, ओ 4 नाम का लाइन परपेंडिकुलर टू 1 2 है ना, तो तुम यहां से ड्राफ्टर को इंक्लाइन करके perpendicular line बना दो। So use drafters as much as possible. It will make your life very comfortable while making diagrams. ठीक है ना? ये बन गया तुम्हारा perpendicular line. अब क्या देखो? बहुत आसान। या तो ये वाला distance measure कर लो, या तो O to 4 measure कर लो जो तुम्हारा मन करे। ठीक है? O पे रख दिया, R कट कर दिया, तो ये 4 आ गया। ये point 4 पता चल गया मुझको। ठीक है? फिर 4 से 3 का distance और 4 से 5 का distance same रहेगा। ये 4 पे आ जाओ और 2 आर्क कट करके रख दो, एक आर्क यहां पे कट कर दिया मैंने लेटर से और एक आर्क यहां पे कट कर दिया, ठीक है ना, 4 से 3 का और 4 से 5 का मैंने आर्क्स कट करके रखा हुआ है, मुझे ओ पता है कहां पे है, ओ टू 3 है, ओ टू 5 आई कैन मेंशन, दे आर बोथ अगेन सेम लेंथ, कम एट ओ अगेन यू कट आर्क्स, 2 आर्क और कट कर दिया मैंने, समझा, तो मुझे पॉइंट्स 3 और 5 भी पता चल गया। अब बस मुझे उनको जोड़ना है, सो मुझे जॉइन दिस पॉइंट्स, सो जॉइन देम इन सच अ वे दैट यू गेट अ वेरी प्रॉपर डायग्राम, सेम डायग्राम जैसे का वैसा वापस अपने को कंस्ट्रक्ट करना है। तो ये सिंपल रीजनरेशन स्टेप है, मेक यूज ऑफ योर कंस्ट्रक्शन नॉलेज, हमने स्कूल में कंस्ट्रक्शन सीखा हुआ है, बस उसी को यहां पे अप्लाई करना है। देखो मैंने ज्वाइन कर दिया,
देखो रिजल्ट हो गया पूरा पूरा, ठीक है। एक लास्ट का एक बचा है मेरा O4 नाम का, उसको भी ज्वाइन कर देंगे, वो भी डार्क कर देंगे। तो जैसा सॉलिड पहले था एग्जैक्टली वैसा ही सॉलिड वापस बनाया है, सिर्फ इस सॉलिड में इस डायग्राम में 1 2 एक्स वाई के साथ, मतलब बीपी के साथ परपेंडिकुलर था, इस डायग्राम में 1 2 बीपी के साथ, मतलब एक्स वाई के साथ 30 डिग्री से इंक्लाइन है, जो मेरा कंडीशन था। बन गया पूरा सॉलिड, ठीक है। नेमिंग में तो पूरा 1 2 दिस वाज 3 देन दिस 4 दिस इज 0.5, सबको समझ में आ गया। वो ओ है ऑब्वियसली, ओ 1 भी शॉर्ट कर देते हम लोग काम पे एक्सिस, ठीक है। यहां पे रखा 4 पे, यहां पे 8 कट कर दिया, सो दिस पॉइंट इज ओ 1। सेम वेरी सिंपल रिजल्टेशन, इजंट इट। नाउ द लास्ट स्टेज, उसके बाद में कुछ नहीं सोचने का है, कुछ सोचना नहीं है, सारे पॉइंट्स अपने अपने जगह पे जाके प्लेस करो, दैट्स इट। मतलब आई ऑलवेज बिगिन फ्रॉम 1 से स्टार्ट करें, ठीक है। यहाँ वहां कहीं भटकना नहीं है, 1 2 3 4 5 सीक्वेंस से जाओ, ठीक है। जहां जहां पे जो जो पॉइंट है उसको प्रोजेक्ट करेंगे। ये पहला पॉइंट 1 है, इसको प्रोजेक्ट कर रहा है, तो यहाँ पे ऑब्जर्व करूंगा 1 आ कहां से रहा है, ठीक है ना। 1 कहां से आ रहा है उसको ऑब्जर्व करेंगे। देखो 1 एक्स वाई के ऊपर ही है, तो कोई पोजिशन का जरूरत नहीं, यहाँ से हॉरिजॉन्टल कोई पोजिशन का जरूरत नहीं, सिर्फ वर्टिकल पोजिशन मार देंगे। ये 1 का पोजिशन, ये लो, सो दिस इज 1 का पोजिशन। Getting everyone? Make lines, make the projection lines only up to they are needed. Do not draw any extra lines. Do not extend them. ठीक है ना? It will again keep on confusing us. So extensions वहीं तक आएंगे जहाँ तक उनका ज़रूरत है। तो मैंने 1 का projection line बना दिया, 1 का projection line XY line तक ही आया। फिर 2 भी ये XY line के ऊपर ही है। ये 0.2 है, इसको भी ऊपर project कर दिया, तो ये 0.2 आ गया। As soon as I plot the points, immediately I should name them also. मतलब ये जो पॉइंट है ये 1' हो गया, ये जो पॉइंट है ये 2' हो गया। गेट इट, सिंस वी आर नेमिंग द फ्रंट व्यूज, हेंस डैश विल कम, 1' हो गया, 2' हो गया। 3 का पोजीशन देखो, ये 3 और 5 का पोजीशन है, ये 3 और 5 का पोजीशन एक्सपेंड कर दिया, ये 3 का पोजीशन यहां पे आया, सो दिस पॉइंट इज 3', ठीक है ना, 3' हो गया लोकेट। उसके बाद 4 को प्रोजेक्ट करेंगे आगे, ये 4 का पोजीशन है, 4 का पोजीशन यहां पे देखो, यहां पे आने वाला है ये 4 का पोजीशन, दिस पॉइंट इज 4', इमीडिएटली कीप ऑन नेमिंग, डू नॉट वेट। जैसे तुम्हारा पोजीशन लाइन बनेगा किसी पॉइंट का, उसका नाम तुरंत डाल दो, 4' हो गया। आखिरी का पॉइंट कौन सा है अपना, 5', प्लॉट करना है, ये 5 का पोजीशन है, उसका पोजीशन 3 में से बनने वाला था, ऑलरेडी बन चुका है वहां पे, तो कुछ और एक्सटेंड करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ 5 में से पोजीशन लाइन डाल दो, ये तुम्हारा 5' आ गया। So, I've named 1', 2', 3', 4', 5', again 1'। तो मेरे सारे बेस पॉइंट्स हो गए, जितने भी पेंटागन के बेस पॉइंट्स थे, बेस रेजिस्टेंस के पॉइंट्स, वो सारे के सारे हो गए, सारे वर्टेक्स हो गए, बचा अपेक्स। ये देखो अपेक्स है O'। Now, since I have not drawn the diagram according to scale, तुम तुम्हारा डायग्राम बनाओ। It might happen that O' may go below 4, हो सकता है। मैंने डायग्राम विदाउट स्केल बनाया, तो मेरे लिए 0.04 के ऊपर है, शायद तुम जब डायग्राम बनाओ तो 4.0 नीचे आ जाए, हो सकता है 0.0 नीचे आ सकता है, ठीक है, 4 के नीचे भी आएगा, तब क्या होगा डिस्कस करूंगा मैं, ठीक है। अभी के लिए जो होने वाला है वो मैं डिस्कस कर रहा हूं। ये 0.0 है, एक्सपेंड कर दिया, ये 0.0 का पोजिशन है, ठीक है, इसी लाइन के ऊपर आ रहा है, तो मैं O को एक्सपेंड कर दिया, ये पॉइंट आ गया O', ठीक है। देन देयर इज O1, O1 को भी प्रोजेक्ट कर देंगे, ये लो O1' का पोजीशन आया, और ये O1 का पोजीशन आ गया, ये पॉइंट O1' आ गया, ठीक है, सारे पॉइंट्स हो गए। जैसे मैंने प्रोजेक्शंस ड्रॉ किए, इमीडिएटली मैंने पॉइंट्स का भी नेमिंग कर दिया। द रूल फॉर जॉइनिंग द लाइंस अगेन रिमेंस सेम, ऑलवेज ड्रॉ द आउटलाइंस, बाउंड्रीज पहला ड्रॉ कर दो, बाकी का बाद में सोचेंगे, पहला बाउंड्रीज ड्रॉ कर देंगे, बाउंड्रीज को ज्वाइन कर देते। तो मेरे लिए जो बाउंड्रीज है वो कुछ ऐसे है, 1 2 1 5 5 4, ठीक है, 3 मेरे लिए अंदर दिख रहा है, ठीक है, 3 ये 2 और O के अंदर है, तो उसको ज्वाइन नहीं करेंगे। आई कैन ज्वाइन O4, ये डार्क हो गया, उसके बाद O2, इसको भी डार्क कर देंगे, हो गया, देखो बाउंड्रीज, ठीक है। उसके बाद जो सबसे नजदीक का पॉइंट है आफ्टर O, O के बाद, उसमें से जाने वाला लाइन डार्क होना चाहिए,
तो ओके बाद जो अगला पॉइंट है जो ऑब्जर्वर के नजदीक है वो पॉइंट फाइव है. ओ को छोड़ने के बाद फिर अगला पॉइंट फाइव है, तो फाइव में से जाने वाला लाइन डार्क बनना चाहिए. लेकिन फाइव ऑलरेडी बाउंड्री पे था तो उसमें से जाने वाला लाइन वैसे भी डार्क ही बना था, तो फाइव का कोई भी इंपॉर्टेंस नहीं बचा. फिर और आगे देखूंगा कि सबसे फार्देस्ट पॉइंट कौन है ऑब्जर्वर के लिए, वो थ्री है. सो जो पॉइंट थ्री में से जो जो कोई लाइन बनाऊंगा सारे के सारे हिडन बनेंगे. ठीक है, फाइव ये नियरेस्ट पॉइंट था इसलिए उसमें से जाने वाला लाइन डार्क बनना चाहिए. नाउ पहले तो बेस के बारे में बात कर लेते हैं. 1 2 जॉइंट हो चुका है, 2 3 जॉइंट करना बाकी. देखो 2 3 मतलब जॉइंट नहीं किया है मैंने, और 3 वाज द फार्थेस्ट पॉइंट मतलब 3 में से जाने वाला लाइन हिडन बनना चाहिए. तो 2 3 ये जो लाइन है उसमें से 3 विल टेक डिसीजन कि उसमें से जाने वाला लाइन हिडन बनेगा कि डार्क बनेगा. तो 3 फार्थेस्ट पॉइंट था तो इसलिए 3 में से जाने वाला लाइन हिडन बनना चाहिए. ये लो 3 2 बनाया मैंने, हिडन बनाया, 3 2 इज हिडन. उसके बाद 1-2 हो गया, 2-3 हो गया, अब 3-4 बनाने का बाकी है. तो 3-4 भी वापस हिडन बनेगा, 3 विल टेक द डिसीजन, 3 वाज द फार्थेस्ट पॉइंट, सो 3 टेक्स द डिसीजन एंड 3 में से जाने वाला लाइन हिडन बन गया. ठीक है, सो दैट्स 3-4. उसके बाद 4-5 बन चुका है, 5-1 बन चुका है, 1-2 ऑलरेडी हो चुका था, तो पूरा बेस जनरेट हो गया मेरा. अब मैं ढूंढूंगा O1 बनाए कि नहीं, तो देखो O और ये वन ऑब्वियसली डार्क आएगा, गेटिंग ऑन ओवर डार्क आ जाएगा, तो ओवर को डार्क बनाएंगे. दिस इज ओवर. सबसे नजदीक का पॉइंट एक्चुअली ओ ही था, तो ओ से जाने वाले लाइंस डार्क ही रहेंगे, कंफर्म ओ से जाने वाले सारे लाइंस डार्क ही रहेंगे. ठीक है ना, क्योंकि वो अपेक्स है, तो अपेक्स से जाने वाला लाइंस डार्क रहते, वो सबसे नजदीक का पॉइंट है. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट वाज 5 एंड दैट इज व्हाई 5 इज अ पॉइंट चूजन टू ड्रॉ लाइंस व्हिच वर डार्क. तो ओ1 तो डार्क बनेगा, ओ2 पहले बन चुका है, अब ओ3 बनाने का है. लेकिन हमको पहले से पता है ओ3 के बारे में क्या, हमको मालूम था 3 एक ऐसा पॉइंट है फार्देस्ट पॉइंट है, हिडन पॉइंट आएगा. तो 3 में से जाने वाला लाइन जरूर हिडन आएगा, तो O3 को हाइड कर दिया. अब ऐसा हो सकता है कि तुम्हारा O3 और O1 में भी दे गेट ओवरलैप हो सकता है. तुम जो डायग्राम बनाओगे अकॉर्डिंग टू स्केल रहेगा तब तुम डायग्राम बना दोगे, ऐसे बनता है ऐसे. फिर O5 बचा हुआ है, वी ऑल रिमेंबर 5 वाज द नियरेस्ट पॉइंट, तो O5 पक्का डार्क ही आएगा. ठीक है, O4 पहले ही बन चुका है, बाउंड्री पे था, तो ये लो मैंने O5 बना दिया, ये भी डार्क आ गया. ठीक है, तो इसका मतलब है अपने पास सॉलिड का देखो डायग्राम कैसा आया. लास्ट स्टेज जो कंडीशन उसने दिया था, यूजिंग दोस कंडीशंस व्हेन आई मेड द डायग्राम, सी हाउ आई ड्रॉ द डायग्राम, दिस इज हाउ द सॉलिड इज गोइंग टू बी लुक व्हेन ऑल द कंडीशंस आर यूटिलाइज्ड. वन फाइनल थिंग दैट आई नीड टू डू इज टू मेक द एक्सिस, इफ इट इज पॉसिबल. एक्सिस का अगर नहीं बना हुआ रहेगा तो तुम्हारा वहां पे मार्च डिडक्ट होगा, सो मेक श्योर दैट यू मेक द एक्सिस आल्सो. सो फाइनली वी आर गोइंग टू ड्रॉ द एक्सिस O dash 2, O dash 1 dash, axis draw कर देंगे. समझा सबको? So this is how you have to make the entire diagram for 15 marks. Like for stage 1, I'll write here stage 2 and stage 3 also. So when you do all these things, that is how you're going to fetch your 15 marks. I hope the problem is understood. Yes. I want you to draw it very properly. Okay? Sure.